तो गाइज़, ये है अपनी पल्सर 220 2011 मॉडल। थोड़ी सी मॉडिफिकेशन कर रखी है। वही JS पाजी को कॉपी किया है। अगर आप लोग यूट्यूब के रेगुलर वॉच करते हैं तो फिर आप JS पाजी को ज़रूर जानते होंगे। JS पाजी दिल्ली के बहुत ही अच्छे यूट्यूबर हैं जिनके पास ब्लू हायाबूसा है। जिस हायाबूसा का नाम उन्होंने नीलिमा रखा है, काफ़ी फेमस हैं दिल्ली में। तो उन्हीं को ही थोड़ा सा कॉपी करके मैंने ये स्टिकर्स लगाए हैं। तो फ्रेंड्स, ये है अपनी 220 2011 मॉडल। स्पेसिफिकेशंस के बारे में मुझे बताने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि आजकल गूगल बाबा जिंदाबाद है, आप खोल के देख लीजिएगा। तो मैं फालतू के स्पेसिफिकेशंस के बारे में बता के आपका टाइम वेस्ट नहीं करूँगा। तो जो मेन चीज़ है अपनी गाड़ी में, तो वो चीज़ दिखाते हैं। मेन चीज़ अपना ये HC प्रोजेक्टर का एग्जॉस्ट सिस्टम है, और छोटे मोटे बदलाव किए हैं। जैसे स्टंटिंग के लिए ये फिक्स टाइप लगाए हैं, पीछे का मडगार्ड नहीं है। और ये जो टायर्स हैं, कुछ लोग बोलते हैं भैया टायर गंजा हो गया है, तो असल में टायर गंजा नहीं हुआ है। टायर ये लुब्रिकेंट टायर होता है, जो मतलब ओनली ट्रैक के लिए होता है। तो आपको इसका एक बार एग्जॉस्ट साउंड सुना देते हैं। तो भाई संजीव भाई, थोड़ा इसका गाड़ी स्टार्ट करो, इसके थोड़ा एग्जॉस्ट साउंड सुनाओ। फ्रेंड्स, ये अपना एग्जॉस्ट साउंड था, और आपको इसके थोड़े बहुत फायर शॉट्स दिखाता हूँ। तो अरे संजीव भाई आओ, इसके थोड़े से फायर शॉट्स भी दिखाने हैं। तो एक जन को आपको ये कैमरा पकड़ना पड़ेगा, ओनली इधर यहाँ पर ऐसे कैमरा ओनली पकड़ के रखो। तो फ्रेंड्स, ये था अपना फायर शॉट, और अभी आपको थोड़ा सा गाड़ी चला के भी बताएंगे। तो थोड़ा सा आप इसको वॉक अराउंड एक बार देख लीजिए, एक बार वॉक अराउंड देख लीजिए अपनी बाइक का लुक। क्योंकि भाई जब जब मैं तो देखता हूँ, मेरा तो दिल गार्डन गार्डन हो जाता है। अब आप लोगों का पता नहीं, क्योंकि चीज़ ही ऐसी है, इसको देखने से ज़्यादा चलाने में मज़ा है। तो चलिए आपको थोड़ा सा इसका एक बार राइड करके दिखाते हैं। ओके, तो फ्रेंड्स, अभी आपको थोड़ा सा गाड़ी चला के दिखाते हैं। तो गाइस,
गाड़ी को अभी बैक लेते हैं, आपको कुछ और शॉट्स दिखाने हैं। भाई पॉज कर देना। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा ये वीडियो? पसंद आया तो लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब एंड शेयर। थैंक यू।